हे गाइस, तो मुझे चढ़ा है गार्डनिंग का शौक। मतलब मेरे घर पहले बहुत प्यारे प्यारे प्लांट्स थे, बट अब सारे खत्म हो गए हैं। एंड मैं चाहती हूँ कि दोबारा से वापस आए। और ये मैंने एवोकाडो का जो बॉक्स होता है वो लिया, बिकॉज इसमें होल थे पहले से ही। एंड मैं कैसे सीड्स लगा रही हूँ मुझे नहीं पता ये सही प्रोसेस है या नहीं। 7 से 10 दिन के बाद अपने आप पता चल जाएगा। अगर रिजल्ट्स अच्छे रहे तो डोंट ओवर वाटर लिखा हुआ था। और आई रियली रियली होप कि अच्छे से ग्रो करे, प्यारा सा प्लांट बन जाए। एंड यस, इसका रिजल्ट देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। बाय बाय, टेक केयर।